अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू ट्रायर्स ऑफ टेस्ट। आज मैं आपके सामने एक नई रेसिपी के साथ हाजिर हूँ। तो आज हम बना रहे हैं कहवा। सर्दी का मौसम है और गला ख़राब, ज़ुकाम, नज़ला, फ्लू ये सब चीज़ें तो हो रही हैं। तो इसके लिए आज मैं आपके लिए एक रेमेडी लेकर आई हूँ। अगर आप इस रेमेडी को तैयार करेंगे, फॉलो करेंगे, बनाएंगे तो इससे आपको बहुत ही फ़ायदा हासिल होगा। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चले बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए एक बर्तन ले लेना है और इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। तकरीबन मैंने यहाँ पे 1 कप कहवा बना रही हूँ तो 1.5 कप के बराबर इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया है। पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। सबसे पहले ये हमने सूखी अदरक ऐड की है, 3 जवे लहसुन के ऐड किए हैं और दालचीनी ऐड की है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, इससे गला और जो है ज़ुकाम वगैरह है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये तीनों चीज़ें ऐड करने के बाद अब हम 1 चम्मच आधी चम्मच जो है वो सब्ज़ पत्ती कहवा जो है वो इसमें ऐड कर देंगे। मैं यहाँ पे 1 कप बना रही हूँ तो उसके लिए मैंने आधी चम्मच जो है वो ऐड की है। आप जितने कप बनाएं उसके बराबर ही इसमें ऐड करिएगा। अब थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर दिया है। एक इंग्रेडिएंट हम बाद में ऐड करेंगे, इसलिए अभी जो है जितनी चीज़ें इसमें ऐड होनी थी वो सारी हमने ऐड कर दी हैं। अब इसको हम बॉईल कर लेंगे अच्छे तरीके से, इसका कलर आ जाएगा, कहवा बन के तैयार हो जाएगा। कुछ 10 मिनट के लिए हमने इसको पकाना है। कहवा बन के तैयार है। अब इसको हम जो है वो छान लेंगे ताकि सारी चीज़ें जो हैं वो कप के अंदर ना आए। तो कहवे को हमने छान के कप के अंदर जो है वो डाल दिया है। अब इसमें जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट जाना है वो हम इसमें ऐड करेंगे। एक कप जो है इसमें शहद ऐड करेंगे। शहद बहुत ही मुफीद है, आप ये कहवा बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं, सबके लिए ही फ़ायदेमंद है। शहद इसमें ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे। इसका टेस्ट भी बहुत ही मज़े का है, तो आप लोग भी कहवा बनाइए और इन्जॉय करिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली सारी वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।